बर्तमान बड़ खबर पानीपाग को नहीं बड़ सूचना बात्या प्रभाव आसंता 24 घंटा मध्य एसबू जिले में केतेक स्थान में घड़घड़ी सह प्रबल वर्षा होबार संभव रही। प्रबल वर्षा होगा बेले किछि जिले में ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबो। आकाशरू खसिब निया वर्षा। हेलो फ्रेंड्स मु शक्ति आपन देखुछंती नरसिम्हा क्रिएशंस प्रेजेंट। तेबे याकु नै कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन आजर वीडियो रे आपन माने जानि परिबे। तेबे आपन माने जानिबा पई वीडियो को शेष पर्यंत देखंतु। ता पूर्वरु ए वीडियो को लाइक करंतु। जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु। जदि फ्रेंड्स आपन माने हमर ए चैनल ले नुआ वीडियो देखुछंती पूर्वर केबे भी हमर ए चैनल को सब्सक्राइब करनाती तेबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुवा बेल आइकन को बजाय रखतांतु। तेबे राज्य रे ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिছে। गतकाली बारिपदा ठारे सर्वाधिक तापमात्रा 42.6 डिग्री सेल्सियस रेकर्ड कर जायछि। अन्य पक्षरे कालबैशाखी संभावना नहीं राज्यर केतेक स्थान में घड़घड़ी वज्रपात सह प्रबल वर्षा बोली जनापड़ी। तेज आंचलिक पानीपाग केन्द्र सूचना अनुसार आसंता 24 घंटा मध्य कोरापुट रायगड़ा गजपति गंजाम कंधमाल केन्दुझर मयूरभंज और बालेश्वर जिलार केतेक स्थान में घड़घड़ी बिजुली सह प्रबल वर्षा होबार संभावना रही। तेज यह जिलागुड़िक येलो वार्निंग जारी कर अन्यपटे बाकी सब जिले में आहरी 3 दिन जाए कलबल कर मुंडफटा खरा। 15टी जिला को येलो वार्निंग जारी कला पानीपाग विभाग। तेज आसंता 16 तारिख पर्यंत सारा राज्य में तातीर प्रभाव रहिबो। विशेषकर पश्चिम ओडिशा रे यार उग्र रूप धारण करिबो। एबे पश्चिम ओडिशार विभिन्न जिले में मुंडफटा खरा लागि रहिछि। तेबे अभ्यंतरण ओडिशा रे मध्य तातीर प्रभाव अनुभूत हेउछि। तेबे दक्षिण ओडिशा रे वर्षा होबार संभावना रहिछि। एनै 15टी जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइछि। केन्दुझर मयूरभंज अनुगुल ढेंकानाल बौद्ध कलाहांडी कंधमाल रायगड़ा नुआपड़ा बलांगीर भद्रक बालेश्वर गंजाम और गजपति जिले में कालबैशाखी सह वर्षा होबार संभावना रही। तेज उपकूल ओडिशा रे तापमात्रा स्वाभाविक रही बेले पश्चिम और अभ्यंतरीण ओडिशा रे ग्रीष्म प्रभाव जारी रही। 16 तारिख पर्यंत यह अनुभूत हेबो। एही समय तापमात्रा स्वाभाविक 3 ରୁ 4 डिग्री वृद्धि घटियो बोली भुवनेश्वर आंचलिक पानीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु सूचना दिया जायछि।